शुरू में सिर्फ 10 व्यूज आते हैं, पर सपना 10 मिलियन का होता है। रात को अपलोड होता है, सुबह फोन चेक होता है और स्क्रीन बोलती है कोई नहीं देखा। लेकिन याद रखना, हर सक्सेसफुल यूट्यूबर का पहला ऑडियंस उसका खुद का भरोसा होता है। आज कैमरा चुप है, कल वही तुम्हारी आवाज बनेगा। बस एक ही काम करना, अपलोड रोकना मत। मेरे बारे नेगेटिव बोलदे सी जो मोड़ मोड़ मैनू मशहूर कर गए। हर टाइम ਲਈ ਸਕੀਮ ਰੱਖੀ ਆ, ਲੌਬੀ ਵਿੱਚ ਮੈਨ ਨੂੰ ਕਰੀਮ ਰੱਖੀ ਆ। ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਆਸ਼ਕੀ